Hello everyone, so in our next video, the point that I'm going to take now is to show you certain clips from my own coaching notes, the reason of which is that you will also understand that how can we proceed with making of notes if we are in an offline coaching especially. The same goes for even the online coaching, but then online mein kya hai that you already have the privilege of manipulating the speed and also managing the timing, aap pause kar sakte ho, everything. It is at your convenience, but the offline coaching will not give you that convenience or let's say the privilege. So there you have to keep pace with the pace of the teacher, and therefore offline ke liye ye zyada helpful hoga, but again it's there for either kind of people. I have already made a video on the pointer of coaching versus self-study. So if you check the playlist of the beginner's guide, you will find this video. And within the coaching, I have already discussed about the offline and the online coaching. Okay, the differences, similarities and what all could be done. I have discussed it all, every possible question. Now, how have I taken or how have I chosen this topic is based on the inputs I have received on my Telegram channel. This is the name of my Telegram channel, Adbhita Prakash Official at the Anjan Kalash. You will also see the link in the description, so you can join it either way. And I had posted this comment a few days ago, and wherein I had also requested others to suggest any kind of topic they would want me to make videos on, and I have added it here. This is also based on my own understanding. So this is my list plus the suggestions compilation. I keep editing it here. I keep striking off the ones that I've already made videos on. ठीक है, तो ऐसे करके हम इस पर काम कर रहे हैं, आप इसको एक बार चेक कर सकते हैं. अच्छा, तो ये कुछ तो मैंने बना ही दिए हैं अभी, और देर आर मोर थिंग्स टू कवर, गेट कवर्ड. एंड अमंग्स दैट, दिस इज़ द वन दैट आई एम टेकिंग राइट नाउ, विच इज़ अ सैम्पल ऑफ माई ओन कोचिंग नोट फ्रॉम बाजीराम एंड रवि. ठीक है, चलो शुरू करते हैं. सो आई अटेंडेड दिस इंस्टीट्यूट वे बैक, माई एडमिशन वॉज इन अक्टूबर 2014. ठीक है, काफ़ी लंबा, ऑलमोस्ट अ डेकेड इफ यू से सो. बट राइट नाउ आई जस्ट हैव द रजिस्टर ऑफ ज्योग्राफी विथ मी, द अदर रजिस्टर्स आर इन सम अदर सिटी, तो दैट आई के नॉट हेल्प यू विथ राइट नाउ. बट अभी जो मेरे पास था उससे आई थॉट टू जस्ट यू नो गिव यू एन रफ आइडिया. सो इफ यू सी आर टीचर हियर वॉज द टीचर्स नेम, एंड देन इट वॉज टोल्ड अबाउट द सिलेबस एंड द रीडिंग्स टू अस. ठीक है, इन द फर्स्ट ज्योग्राफी क्लास वी वर गिवन द रीडिंग्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा. And amongst which I have only referred to all of these sources. I have still not read which book is this, you know. He talked about ethics interview mein help hogi, but I have not yet read this, so I don't know about this. So I did my GS PCM coaching, not optional, just GS coaching from Vajiram and Ravi. And I will show you what was the situation, how did I make notes in the first class, and how you can use the coaching, offline coaching especially, to make notes for yourself also. So if you see here, this is the first geography class when it happened. Okay, this is 17th of October 2014. Introduction hua class 1. So how did I do it? Maine right side pe ek margin khichi copy mein pehle to. These are the basic things that you know people ask, beginners ask. To ye main aapko dikha rahi hu har usme. Ab jaise yahan pe diagram tha to khair yahan par nahi tha, but aap khich bhi sakte the, aapke paas wo pehle se ho bhi sakta tha, not a problem. If you will see, most of the pages of my notebook would have a margin in the right side. ठीक है, ताकि any kind of addition material हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसको वहीं पर jot down किया जा सकता है. सबके साथ एक page number is mandatory. Like this was lecture 1, page 1, date, topic. मैं I have been a very organized person in this context. तो आप देख सकते हो काफ़ी organized तरीके से मैंने चीज़ें लिखी हैं, और ये सब running notes हैं. उसका रीज़न ये था ताकि बाद में ये बहुत हैंडी होता है टू फाइंड आउट एनी थिंग इन केस यू नीड टू. ठीक है, रेफर बैक टू. अब ये जैसे आपको दिखेगा, ये पेज नंबर 3 की एक क्लिप है. ठीक है, ये आपको जैसे दिख जाएगा, ये टॉपिक का हो गया. यहाँ पे शायद पेज नंबर, हाँ, इसके पहले वाले पेज पे मैंने जैसे 30 लिखा था, फिर ये 31 हो गया. तो आई वुड जस्ट राइट इट ऑन एन ऑल्टरनेटिव पेज, यू नो. तो सिंगल पेज ये जैसे 30 का हो गया, आगे पीछे दोनों ये 31 हो गया, अकॉर्डिंगली 32 एंड सो ऑन. तो किस तरीके से जैसे मैंने बनाया, मान लो जैसे सर ने इंट्रोडक्शन का पढ़ाया, ठीक है, बेसिक ही टॉक्ड अबाउट ज्योग्राफी क्या है नहीं है, थोड़ा सिलेबस रेफरेंसेस दोबारा बता दिए थे, तो ऑलमोस्ट इज़ द सेम थिंग ओनली, बट ठीक है, फिर भी एक जगह पे कर लिया. आप जब बिल्कुल नए होते तो आपको ये सारी चीज़ें भी इतनी समझ नहीं आती हैं, तो यू डू इट टाइम एंड अगैन एट टाइम्स, बट ठीक है. फिर क्या हुआ कि जो भी उन्होंने लिख सॉरी जो भी उन्होंने लिखवाया, आई एम सॉरी,
उसको मैंने उसी तरीके से नोट डाउन करने की कोशिश की. ठीक है, ही टॉक्ड अबाउट ज्योग्राफी क्या होता है, देन ही टॉक्ड अबाउट एरास्टोसीन्स, ठीक है, जिन्होंने वो टर्म कॉइन करा विच वॉज ज्योग्राफी, देन उन्होंने हैडशॉन की बात करी. अब अगर आप एग्जाम की बात करोगे तो दीज थिंग्स डू नॉट कम, बट सिंस ही हैड टॉट वी हैव डन दिस. इसका रेलिवेंस, अब जैसे देन ही टॉक्ड अबाउट जियो पॉलिटिक्स, जियोडेसी, जियोडेसी तो फिर भी पता होना चाहिए, दिस इज स्लाइटली इंपॉर्टेंट. जियो पॉलिटिक्स आप जब आई आर वगैरह भी पढ़ते हो तो यू आर एबल टू रिलेट. सो यहीं से आपको देखो, अब इस एक पेज से क्या क्या समझ आएगा, एक तो कि बेसिक कैसे टीचर पढ़ा रहा है और आपने अपना नोट मेकिंग स्ट्रक्चर कैसे रखा है ऑर्गेनाइज तरीके से. द क्लीनर योर नोटबुक लुक्स द बेटर इट वुड बी. ठीक है, देन अब ये जो जैसे जियो पॉलिटिक्स की चीज़ है, मे बी इफ़ यू आर इन द फर्स्ट क्लास और यू आर जस्ट अ बिगनर यू विल नॉट अंडरस्टैंड द रेलिवेंस ऑफ इट. लेकिन क्या होता है कि जैसे ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात हो रही है तो वेन यू विल रीड डिफरेंट सब्जेक्ट्स तो आपको इंटरलिंकेज करने में ईजी होगा. इसलिए इफ़ अ टीचर इज़ टेलिंग यू समथिंग विच इज़ नॉट डायरेक्टली इन द सिलेबस ऑल्सो, हमेशा ना उसको जैसे साइड में हो गया या बीच में हो गया कहीं पर भी जस्ट कीप नोटिंग इट डाउन. ठीक है, क्यों, क्या होता है, वाइल डिलीवरिंग अ लेक्चर द पर्सन माई डाइवर्ट हियर एंड देयर एट टाइम्स फ्रॉम यू नो द कोर टॉपिक ऑल्सो विच इज़ एक्चुअली इंपॉर्टेंट. डो नॉट थिंक कि टीचर फालतू में हमारा टाइम वेस्ट करे, नो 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 नो, इट हेल्प्स यू इन द इंटरलिंकेज पार्ट. ठीक है, और उसके बाद वो एस ए में भी हो, एथिक्स में भी हो, दूसरे जी एस पेपर्स में भी हो, एट टाइम्स ऑप्शनल में भी हो, यू नेवर नो, इंटरव्यू में भी हो, यू नेवर नो वेयर यू कैन यूज़ दोज एग्जाम्पल्स और एनी काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट यू नो गेट एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अबाउट. सो इट्स नॉट जस्ट अबाउट वॉट यू आर रीडिंग द कोर टॉपिक, एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपके पास होनी चाहिए. ठीक है, फिर क्या हो जाएगा, अब चलो ये तो है डेफिनेशन ही आपको पता होना चाहिए, तो ये समझाने के लिए बताया जाता है. मूविंग ऑन, जब उन्होंने टॉपिक वगैरह शुरू की, जैसे बीच में शायद आई थिंक एक और टॉपिक कुछ होगा, बट देन ही स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट लैटिट्यूड्स, तो मैंने उसके बारे में लिख लिया, पैरेलल क्या है, लॉन्गिट्यूड्स क्या है, जहाँ डायग्राम है वो बना लिया. ठीक है, उसकी एक्सप्लेनेशन को बना लिया. देन मूविंग ऑन, ये बहुत आगे का फिर चैप्टर है, मतलब क्योंकि पेज नंबर 30 पर है, आई हैव जस्ट शोन यू कपल ऑफ क्लिप्स ओनली. तो अब जैसे ट्रेड विंड्स की बात की, वहाँ जो भी डायग्राम नेसेसरी था उसके बारे में जो भी सर ने बताया वो बता लिया, और फिर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो मुझे लगी वो मैंने लिख लिया. ठीक है, ये अब ये सारे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है. अब जैसे आप देखोगे मैंने अगर कुछ लिखा है तो मैंने उसके साथ मार्क करके लिख लिया रीज़न फॉर डेजर्ट. ठीक है, वेस्टर्लीज एंड ईस्टर्लीज, जिन्होंने पढ़ा होगा उनको पता है कि डेजर्ट फॉर्मेशन कैसे विंड से रिलेटेड होता है. ठीक है, तो अब वो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें थी, आई हैव रिटन इट हियर. ठीक है, जैसे कि ये आपने सुना ही होगा रोरिंग 40s, फ्यूरियस 50s एंड स्ट्राइकिंग 60s के बारे में, जब आप अगेन विंड सिस्टम पढ़ते हो. तो फिर क्या होता है कि अब जब मेरे वेस्टर्लीज का हो गया यहाँ पे, उसके बाद पोलर ईस्टर्लीज का हो गया, कंक्लूडिंग रिमार्क्स सर थोड़ा अच्छे से करवाते भी थे, बट इन केस इफ अ टीचर वुड नॉट टेल यू मच ऑल्सो, तो भी जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है यू शुड हैव इन द मार्जिन. एंड देन बीच में जो भी अच्छे से हेडिंग सब हेडिंग जितना ऑर्गेनाइज एज आई सेड यू विल कीप योर नोट्स द मोर इजियर इट विल बी फॉर यू टू रिवाइज. अच्छा, अब क्या है, व्हेन आई वाज मेकिंग दैट कोचिंग वाला वीडियो, इफ़ समबडी हु हैज वॉच्ड इट विल ऑलरेडी नो दिस, जिन्होंने नहीं देखा है उनको जस्ट मैं ये क्लिप दिखा रही हूँ. दिस इज द क्लिप दैट आई इलैबोरेटेड इन दैट पर्टिकुलर वीडियो. आई टॉक्ड अबाउट नोट मेकिंग वर्सेज नोट टेकिंग. ठीक है, एंड देयरफॉर इट विल हेल्प यू नाउ टू रिलेट विथ माई ओन कोचिंग नोट्स. ठीक है, अभी जो मैंने दिखाया आपको दैट इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ नोट टेकिंग. वाई, बिकॉज आई एम राइटिंग डाउन एवरीथिंग दैट द टीचर इज टेलिंग. ठीक है, सो दैट इज़ आई एम टेकिंग द नोट, द पर्सन इज गिविंग द लेक्चर, आई एम नोटिंग इट डाउन. वॉट विल बी नोट मेकिंग, नोट मेकिंग विल बी वेन आई विल हैव आफ्टर द लेक्चर और लेट्स से बिफोर द लेक्चर, प्रेफरेबली इट शुड बी आफ्टर द लेक्चर. सो आफ्टर द लेक्चर लेट्स से अब मैंने अपने बुक्स पढ़े, जो भी आप सब्जेक्ट रेफर कर रहे हो अकॉर्डिंगली यू विल हैव योर टेक्स्ट बुक्स एंड देन यू विल हैव द प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस टॉपिक वाइज सेग्रीगेटेड. ठीक है, बोथ फॉर प्रीलिम्स एंड मेंस अलॉन्ग साइड. तो अब मैंने क्या करा, वहाँ से मैंने एडिशनल चीज़ें रेफर करी, उठाई और मैंने अपने सर वाला जो मेरा जो क्लासरूम लेक्चर है देख लिया कि उसमें से क्या क्या चीज़ें हैं जिसको मैं शॉर्ट में और क्रिस्प बना सकती हूँ, प्लस एडिशन फ्रॉम द PYQs एंड माई टेक्स्ट बुक्स. ठीक है, इन सबको मिला के जो नोट्स बनता है ना वो मेरा नोट्स होगा, दैट विल बी द फाइनल नोट्स एंड इट विल नॉट हैव ऑल दोज एडिशनल मटेरियल्स लेट्स से विच द टीचर माइट हैव टॉट. ठीक है, और जो आपने साइड में नोट करा होगा और जो आपने साइड में मान लो एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें, जो मान लो कोई ऐसा कोट हो गया या कुछ भी ऐसी चीज़ें जो इंटरलिंकेज हैं दूसरे सब्जेक्ट के साथ, और एनी सच एग्जाम्पल, केस स्टडी, कुछ भी ऐसा है, इट डिपेंड्स ऑन एनी सब्जेक्ट आई विल टेल यू, तो आप उसको अलग से एक जगह नोट डाउन करते जाओ कि ओके आई कैन यूज़ इट इन
लेट्स से यू नो एस ए और अलग अदर जी एस पेपर और इंटरलिंकेज में, तो वो फाइनल, ये एक तरह से इसको ड्राफ्ट मानना होता है. अच्छा, बहुत लोग ये भी रेकमेंड करते हैं कि आप जो क्लासरूम में पढ़ रहे हो, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन, जो नोट्स बना रहे हो उसमें मार्जिन छोड़ो और उसी में जो भी एडिशनल चीज़ें हैं उस टॉपिक से रिलेटेड वो लिख लो. ठीक है, यू कैन डू दिस ऑल्सो, बट पर्सनली आई फील द वन विच आई हैव शेयर्ड इन द अर्लियर पार्ट. उसका रीज़न है, जब हम लिख रहे होते हैं तो हम ये सारे यू नो बड़े बड़े सेंटेंसेस, फुल सेंटेंसेस, हर एक लाइन और ये सब लिख रहे होते हैं. स्पेशली ऑफलाइन कोचिंग वाले ऐसे थोड़ा ज़्यादा डिक्टेट कराते हैं, ऑनलाइन में तो फिर भी थोड़ा शॉर्ट हो जाता है क्योंकि टीचर सामने भी लिख रहा होता है बोर्ड पे. बट ऑफलाइन में यूजुअली अगर लेक्चर डिक्टेशन है, और ये तो खैर देखिए अब आज से 10 साल पुरानी भी बात है, ऑलमोस्ट 10 साल, 9 साल पुरानी, तो ये भी होता है ना उस समय जो पढ़ाने का तरीका था और अब है वो बहुत डिफरेंट भी हो गया होगा, तो उस पर भी डिपेंड करता है. तो जब इस तरीके का कुछ होगा ना, तो आपको क्या करना है कि अब इतना लंबा आप जो फाइनल नोट्स बनाओगे, यू नॉट नीड टू हैव ऑल ऑफ दीज थिंग्स, यू जस्ट नीड टू हैव द कीवर्ड्स. ठीक है, अब जैसे मान लो यहाँ पे है लैटिट्यूड्स का, तो मैं इफ़ आई हैव टू कट इट डाउन, यू नो शॉर्ट इट डाउन, तो मैं कैसे लिखूंगी, लैटिट्यूड हेडिंग हो गया, देन ओनली एंगुलर डिस्टेंस नॉर्थ और द साउथ ऑफ द इक्वेटर. ठीक है, तो एंगुलर डिस्टेंस एक पॉइंट मेरा बन गया. ठीक है, उसके बाद नॉर्थ साउथ ऑफ इक्वेटर, और बिल्कुल शॉर्ट लैंग्वेज में जितना आई कैन यू नो सम इट अप. देन लाइन, अब इतना नहीं लिखना, वी कैन प्रोजेक्ट अ लाइन फ्रॉम अ गिवन पॉइंट. ठीक है, तो अब अगर मुझे ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया ना, तो इफ़ आई ड्रॉ अ डायग्राम ऑल्सो, मेरा यहीं से बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा अगर मुझे इस डायग्राम का मतलब पता है. एंड दिस विल हैपन ओनली इफ़ आई हैव द क्लियर कॉन्सेप्ट. एनीवेज, मैंने भी अपने ज्योग्राफी प्लेलिस्ट में ये चीज़ें बहुत डिटेल में पढ़ाई हैं, यहाँ तो बहुत ही कम है, वहाँ मैंने 3-4 रेफरेंसेस को पढ़ के पढ़ाया है, तो यू कैन जस्ट रेफर टू दैट ऑल्सो, बट जस्ट टेलिंग यू. तो अगर मेरे पास वो चीज़ें क्लियर हैं, तो ये एक, इनफैक्ट आई कैन जस्ट ओनली हैव अ डायग्राम इन माई नोट्स, और यहीं पर जो जो चीज़ें ज़रूरत है साइड में आई कैन राइट. तो ये जो पूरा एक पेज का ये था ना, ये मे बी इतने में समराइज होके ख़त्म हो जाए. दिस इज़ द फाइनल नोट. नहीं तो जस्ट इमेजिन द थिक रजिस्टर दैट यू विल हैव फॉर ऑल द सब्जेक्ट्स एंड देन फॉर ऑल द टॉपिक्स, फिर उसमें और भी बुक और पी वाई क्यूज़ के एडिशंस होंगे, देन इट बिकम्स वेरी वेरी टफ इन द एंड टू रिवाइज. एंड देन उसमें भी सेग्रीगेट करना है कि प्रीलिम्स मेंस के लिए क्या क्या ज़रूरी है, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है. इसीलिए शुरू से एक ऐसा अप्रोच रखना है आपको जो कि आपको इस चीज़ में हेल्प करेगा कि यू नो अंडरस्टैंडिंग अगैन द डिफरेंस बिटवीन नोट मेकिंग एंड नोट टेकिंग. तो आप नोट टेक करो जब आप क्लासरूम लेक्चर ले रहे हो, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, और बाद में अपने नोट्स बनाओ फ्रॉम द बुक्स एंड द पीवाईक्यूज एंड सी द मिरेकल दैट यू विल हैव द लिस्ट और द लेट्स से द नोटबुक दैट यू विल हैव इन द एंड. ठीक है, अब मान लो अगर मैंने विंड्स पे बनाया, ठीक है, ट्रेड विंड्स पे बनाया, ये सारी चीज़ें लिखी, तो इतना लंबे को मैं आई कुड हैव समराइज्ड इट इन वन पेज, बट ये तो क्लासरूम लेक्चर है तो यहाँ तो मेरे को सब लिखना ही था. बट यू नो आफ्टर रिविजन एंड आफ्टर एवरीथिंग, अब ये उस टाइम मुझे बताने वाला कोई नहीं था, सो आई नेवर डिड ड्यूरिंग माई कोचिंग टाइम एंड देयरफॉर आई डिड नॉट यूटिलाइज आफ्टर पेइंग सो हैवी फीस देयर एंड यू नो स्पेंडिंग 1 year गोइंग टू कोचिंग एंड कमिंग बैक एंड एवरीथिंग. आई कुड नॉट यूटिलाइज द इन्फॉर्मेशन गॉट फ्रॉम देयर बिकॉज देर वॉज नो गाइडेंस अवेलेबल. कैसे चीज़ों को अप्रोच, बस क्लासरूम जाना है, टीचर पढ़ा रहा है, आपने नोट डाउन कर लिया कोई भी सब्जेक्ट हो, घर वापस आ गए, अगले दिन दूसरी क्लास है, फिर वही क्लास जाना है, फिर घर आना है, फिर थक जाना है, फिर सो जाना है. And there was no organized schedule in that way. Despite of you can see how organized my notes are. And they were one of the best during that point of time. They were demanded probably by the whole class. Anybody would miss the class would want my notes to get these rocks off. Kyunki ye itna organized mein banati thi har subject ke. Theek hai. But my point is ki iska fayda kuch hua kya mujhe sundar notes banane ka? Nahi. Why? Because there was a lack of guidance about integrating the notes along with the other sources and how I could use this for clearing the exam and not just getting knowledge about the subject. And this is what I'm trying to help you with. Jo kami mere preparation mein reh gayi wo aap mein na ho, that is my whole intention here. So I hope ek sample se aap, abhi mere paas sirf, as I said, sirf geography ki register hai, so I could help you with this only. But in later times, if I go to the other city and if I will have the access to the other registers, I might show you. But even if I won't be able to, I hope you get a clear idea ki baki subjects maybe you can just, replicate the same thing in the other subjects also. So now I'll see you in some other video. I'll see what topic I'll be taking from here. Now after this video, this will also be stricken off. So kyunki ispe bhi ban gayi hai. और फिर बात करते हैं हम आगे. ठीक है, चलिए, सी यू गाइस, बाय बाय, टेक केयर.